हेलो फ्रेंड, आज हम जानेंगे छोटे से वीडियो में वेट कोच। वेट कोच का क्या मतलब होता है? वेट कोच गीली खांसी, बलगम वाली खांसी, गीली खांसी व खांसी होती है जिसमें बलगम या अन्य तरल पदार्थ आता है। एग्जाम्पल के साथ समझेंगे आज इसी को। एग्जाम्पल वन, ही हैज ए वेट कोच फॉर्म द कोल्ड इन द अर्थ। उसे ठंड के कारण गीली खांसी हो रही है। एग्जाम्पल टू इसी के साथ, वेट कोच कैन बी ए साइन ऑफ इन्फेक्शन इन द अर्थ। गीली खांसी संक्रमण का संकेत हो सकती है। प्लीज सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल।